नमस्कार दोस्तों। एक चिड़िया थी। वह बहुत ऊंचा उड़ती, इधर उधर चहचहाती रहती। कभी इस टहनी पर कभी उस टहनी पर फुदकती रहती। पर उस चिड़िया की एक आदत थी। वह जो भी दिन भर में उसके साथ होता, अच्छा या बुरा, उतने पत्थर अपने पास पोटली में रख लेती थी और अक्सर उन पत्थरों की पोटली को खोलकर देखती। अच्छे पत्थरों को देखकर बीते दिनों में हुई अच्छी बातों को याद करती और खुश होती, और खराब पत्थरों को देखकर दुखी होती। ऐसा रोज रोज करती। रोज पत्थर इकट्ठा करने की वजह से उसकी पोटली दिन प्रतिदिन भारी होती जा रही थी। थोड़े दिन बाद उसे भरी पोटली के साथ उड़ने में दिक्कत होने लगी, पर उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह उड़ क्यों नहीं पा रही है। कुछ समय और बीता, पोटली और भारी होती जा रही थी। अब तो उसका ज़मीन पर चलना भी मुश्किल हो गया था, और एक दिन ऐसा आया कि वह खाने पीने का इंतज़ाम भी नहीं कर पा रही थी। और एक दिन अपने ही पत्थरों के बोझ तले दबकर मर गई। दोस्तों, ऐसा ही कुछ हमारे साथ भी होता है। जब हम पुरानी बातों की पोटली अपने साथ रखते हैं, अपने वर्तमान का आनंद लेने की जगह हम भूतकाल की बातों को ही सोचने में लगे रहते हैं। दोस्तों, इस पल में जीकर क्यों ना इसका आनंद लिया जाए। धन्यवाद।